ये हमने बाइक खोल रखी है आई स्मार्ट 110 सीसी, जिसमें टाइमिंग चेन को लेकर हमने इस बाइक को खोला है। और इस बाइक में प्रॉब्लम क्या है, थोड़ी बहुत स्मोक की भी प्रॉब्लम थी, तो हमने सोचा क्यों ना इसका टाइमिंग चेन का भी परमानेंट सॉल्यूशन कर दिया जाए। तो आप देख सकते हो इसी प्रकार की आपके पास बाइक होगी और ये हमने इसका सिलेंडर खोल रखा है। तो इस प्रकार का इसमें कुछ सिलेंडर है और इस सिलेंडर के अंदर एक टाइमिंग पैड आता है, जो ये मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो इस प्रकार का। लेकिन अब अपन इसमें करने क्या वाले हैं कि इसमें करेक्शन करने वाले हैं और इसमें ये जो सिलेंडर है ये इसमें न्यू डालने वाले हैं, न्यू मॉडल वाला। और ये इसका हेड है, तो इसका वाल भी बैंड है, तो हेड को भी रिपेयर करवाएंगे। टाइमिंग चेन प्रॉब्लम को लेकर हमने जो आई स्मार्ट 110 सीसी बाइक है इसको खोल रखा है और ये मैं कुछ इसके पार्ट्स लेकर आया हूँ, जो कि आई स्मार्ट 110 सीसी में टाइमिंग चेन परमानेंट सॉल्यूशन को लेकर है। और इसके अंदर में यहाँ पे जो इसमें आपने पहले वीडियो में देखा कि इसके अंदर जो टेस्नर लगता है उस प्रकार का यहाँ पे सिलेंडर किट है। जैसे गाइड रोलर लगता था स्प्लेंडर के अंदर, उस प्रकार का उसमें छेद आता था। लेकिन इसके पार्ट नंबर भी आप यहाँ पे देख सकते हो, आई स्मार्ट 110 सीसी के जो पार्ट नंबर है आप यहाँ पे देख सकते हो। ये वाला सिलेंडर किट आपको इसमें लगाना है, तो इसको मैं खोल कर भी दिखाने की कोशिश करूँगा आपको। तो उससे पहले मैं यहाँ पे एक लेके आया हूँ टेस्नर, ये वाला इसके अंदर जुगाड़ करने वाले हैं। जुगाड़ नहीं कह सकते, ये परमानेंट सॉल्यूशन है इसके अंदर। और सबसे मेन आ जाता है कि बाइक के जो वाल हैं वो भी बैंड थे, तो यहाँ पे 400 और 10-15 रुपये के लगभग इसकी MRP है। तो वाल भी मैं यहाँ पे ओरिजिनल ही लेकर आया हूँ। और उसके बाद में यहाँ पे जो इसकी टाइमिंग चेन है, जो टाइमिंग चेन है वो भी मैं यहाँ पे ओरिजिनली लेके आया हूँ। और जो 100 सीसी बाइक में टाइमिंग चेन लगती है वही इसमें लगने वाली है। और मेनली आ जाता है अपने की बाइक में परमानेंट जो टाइमिंग चेन का सॉल्यूशन है उसके लिए यहाँ पे अपने को ये वाला पट्टा मिल जाता है एक। तो आप इसके भी पार्ट नंबर यहाँ पे देख सकते हो। इसकी MRP यहाँ पे 70 रुपये बताई गई है। और यही पट्टा मैं आपको एक और दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे जो इसकी MRP है यहाँ पे देख सकते हो 111 रुपये इसकी MRP है। तो ये कुछ पैकिंग का फ़र्क है, ये पहले का पट्टा है और ये जो न्यू मैन्युफैक्चरिंग है उसके अंदर जो ये वाला पट्टा आया है। तो इसकी MRP जो 111 रुपये MRP है और इसकी जो MRP है वो 70 रुपये MRP है। इसके साथ में यहाँ पे सिलेंडर में लगने वाले हैं 2 पट्टे। वो कौन कौन से? ये वाले पट्टे हैं। तो ये वाले पट्टे की MRP है, एक की MRP है 25 रुपये। तो इस वाले पट्टे का जो पार्ट नंबर है वो मैं आपको स्क्रीन पे प्रोवाइड करवा दूंगा। मैं यहाँ पे डबल पट्टा लेकर आया हूँ ताकि किसी और बाइक में करेक्शन करूँ तो मेरे को ज़्यादा दूर जाना ना पड़े, क्योंकि इसी बाइक के खातिर मैं तकरीबन 200 किलोमीटर चलकर गया और ये वाला पार्ट्स मैं वहाँ से लेकर आया। क्योंकि ये वाले पट्टे और ये वाला पार्ट्स ईज़िली हर जगह अवेलेबल नहीं होता, तो मैंने ये ऑर्डर से मंगवाया है और ये डबल फीस मैंने अब की बार मंगवा लिया है। क्योंकि कई भाइयों का कमेंट आ रहा था रेगुलरली कि भाई आप जो टाइमिंग चेन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताए हो आई स्मार्ट 110 सीसी में, तो उसके अंदर ये वाला पार्ट्स है जो हमारे को मिल नहीं रहा है। तो आप यहाँ पे इसके पार्ट नंबर देख सकते हो, जो इसके पार्ट नंबर है यहाँ पे देख सकते हो 1451 0AA T 000S, ठीक है। और इसके अंदर भी यही पार्ट नंबर है 1451 0AA T 000S, ये वाला ही पार्ट नंबर इसके ऊपर है। और जो ये वाले पट्टे हैं इनके पार्ट नंबर भी मैं आपको स्क्रीन पे प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आपको जो ये वाला पट्टा है टाइमिंग पैड, तो इनको ढूंढने में थोड़ी दिक्कत ना हो। और अब बारी आ जाती है, मैं सिलेंडर को खोल कर दिखाने वाला हूँ। क्योंकि मैंने आपको बाइक को खोला है तब पीछे वीडियो में दिखाया है कि जो सिलेंडर किट है वो आपको इसमें दूसरा डालना है। तो सिलेंडर किट इसके अंदर मैं ये वाला सिलेंडर किट यूज़ करूँगा। तो इसके साथ में यहाँ पे जो इसके हाफ पैकिंग किट है वो आपको ईज़िली यहाँ पे मिल जाता है पैकिंग के अंदर। और यहाँ पे इसमें गजन पिन लगी होती है, तो इसको भी मैं बाहर निकाल लेता हूँ। और ये इसके अंदर यहीं पे STD रिंगें आती है जो अलग से आती है, हीरो जेनियन ये वाली रिंगें हैं इसके अंदर। और ये इसके अंदर सिलेंडर है, तो सिलेंडर को मैं आपको बाहर निकाल कर दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे कुछ अलग करेक्शन है इसके अंदर। तो यहाँ पे पैकिंग के अंदर से मैंने जो है सिलेंडर को निकाल लिया है। तो आपने पहले देखा कि मैंने जो सिलेंडर खोला था उसके अंदर यहाँ पे छेद था, क्योंकि जो टाइमिंग के लिए यहाँ पे रोलर लगता है तो इसमें चौकोर आता है, ठीक है, वो वाला सिस्टम था इसमें।
और अब अपन करने क्या वाले हैं कि इसके अंदर यहाँ पे टेंशनर का जुगाड़ दिया गया है और मैं यहाँ पे ओरिजिनल टेंशनर लेके आया हूँ। तो जो ये टेंशनर है इसके भी आप यहाँ पे पार्ट नंबर देख सकते हो, ताकि आपको जो प्रोडक्ट है उसको ढूंढने में दिक्कत ना हो। तो ये यहाँ पे इसके पार्ट नंबर है टेंशनर के, और मैंने आपको जो सिलेंडर किट के हैं वो पार्ट नंबर यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँ तो सिलेंडर किट के पार्ट नंबर भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ताकि आपको जो सिलेंडर किट है उसको भी ढूंढने में आसानी हो। क्योंकि पार्ट नंबर दिखाकर आप यदि किसी बड़ी ब्रांच से यदि इसकी डिमांड रखोगे तो आपको ये ईज़िली वहाँ पे मिल जाएगा। तो ये इस प्रकार से यहाँ पे जो ये टेंशनर है ये इसके अंदर ऐड हो जाएगा। और ये पट्टे हैं, तो इन पट्टों का काम क्या होता है कि ये वाला पट्टा है यहाँ पे, तो इस पट्टे में आपको किस प्रकार से इसके अंदर लगाना है। तो यहाँ पे देख सकते हो जो सिलेंडर है उसके अंदर यहाँ पे एक खांचा दिया होता है इस प्रकार का, तो इसके अंदर भी जो छोटा वाला पट्टा है इसके अंदर भी यहाँ पे एक खांचा दिया है। तो इस प्रकार से यहाँ पे फिक्स हो जाता है, इस प्रकार से यहाँ पे फिक्स होगा। तो जो इसकी इंजन फिटिंग का वीडियो है वो हमारे चैनल पे बहुत जल्द आने वाला है, तो आप उसको मिस ना कीजिएगा, क्योंकि उसमें और भी करेक्शन बताया गया है कि आप इसकी जो टाइमिंग चेन को लेकर परमानेंट सॉल्यूशन चाहते हो तो ये वीडियो ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में भरपूर नॉलेज मिलने वाली है। आप एक मैकेनिक हो या फिर एक बाइक यूज़र हो तो दोनों के लिए वीडियो खास रहने वाला है। और जो ये वाला पट्टा है इसके पार्ट नंबर भी मैं यहाँ पे प्रोवाइड करवा दूँगा। और आप यहाँ पे मैंने इसके जो बड़ा वाला पट्टा है इसके पार्ट नंबर मैंने आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करी, तो यहाँ पे इसके पार्ट नंबर है, तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा वीडियो के बीच में से। और ये टेंशनर के पार्ट नंबर है, ये भी मैंने आपको दिखाने की कोशिश की, तो इसके भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और जो इसका यहाँ पे सिलेंडर किट है उसके पार्ट नंबर का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ताकि आपको जो पार्ट्स है उसको ढूंढने में कोई दिक्कत ना हो। तो आज की इस छोटे से वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन देनी थी, ताकि आप सभी भाइयों को इसके बारे में पता चल सके। तो इसके हाफ इंजन फिटिंग का और इसके करेक्शन का किस प्रकार से हम इसमें करेक्शन करने वाले हैं उसका वीडियो बहुत जल्द चैनल पे आने वाला है, तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो उसी का रहने वाला है। तो भाई वीडियो कैसा लगा? यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए।